ये तमाम जो लोग मोबाइल की रिपेयरिंग का काम करते हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि गवर्नमेंट की तरफ से उनको एक ई गैजेट फराहम किया गया है जिसमें जो भी मोबाइल रिपेयर करवाने आएगा उसका नाम, उसका एड्रेस और उसका शनाख्ती कार्ड नंबर का अंदराज होगा। आइंदा से हम इस चीज़ को चेक करेंगे और जो दुकानदार इस पर अमल दरामद नहीं करेगा उस पर हम फिर कानूनी कार्रवाई करेंगे।